तो आज का अपना ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा ख़ास होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सिर्फ़ और सिर्फ़ एक टैबलेट जो कि बहुत सारी बीमारियों में काम आता है, जैसे कि सर्दी, जुखाम, खाँसी, कफ़ या गले में खराश या बहुत तेज़ बुखार हो। इन सभी बीमारियों के लिए सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ही टैबलेट काफ़ी है। तो चलिए देर ना करते हुए उस टैबलेट के नाम को जान लेते हैं। तो हमारे इस टैबलेट का नाम है चेस्टान कोल्ड। इसका कॉम्पोजिशन है लिवोसिट्राजीन, पैरासिटामॉल, फेनाइलफेरिन और हाइड्रोक्लोराइड, ठीक है। तो ये टैबलेट आपको ईज़िली किसी भी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा। इसको सिप्ला कंपनी बनाती है और इसका ब्रांड नेम है चेस्टान कोल्ड। आप सभी इस टैबलेट को सुबह और रात में गर्म पानी के साथ ले सकते हैं। अगर आप सभी इसे गुनगुने पानी के साथ ले रहे हैं तो आपको बहुत तेज़ी के साथ राहत मिलेगी। तो आप सभी को वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी।